अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो भाई मुझे बहुत ज़्यादा लेट हो गई थी, तो मैं बस पे पहुंच गया था। सीट भी मुझे नज़र नहीं आ रही थी, बस एक सीट नज़र आ गई, वहाँ पे बैठ गया। तो फिर जल्दी जल्दी से मैं जो है डिपार्टमेंट पहुंच गया। आपको अब मेरे रिज़ल्ट मोबाइल के बहुत अच्छे आएंगे, क्योंकि अब मैं न्यू फ़ोन से रिकॉर्ड करता हूँ व्लॉग्स। तो ठीक है, तो मेरी जो थी पहली क्लास थी, लैब डे थे, थर्सडे का दिन है, और मैं जो ये फ्राइडे के दिन रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो मेरी पहली लैब स्टार्ट हो गई थी। तो ये आज हम कर रहे थे क्लॉटिंग ऑफ ब्लड, जिसमें सिंपली हमें अपना ब्लड निकालना होता है और बस देखना होता है कि हमारा कितने टाइम में ब्लड जो है क्लॉट बनाता है। मैक्सिमम नॉर्मल रेंज 5 मिनट्स होती है, तो मेरा जो था 5 मिनट 10 सेकेंड्स था। तो मेरा नॉर्मल में जो है ब्लड क्लॉटिंग हो गई थी। उसके बाद सब ने सीख लिया कि भाई कैसे पकड़ना है, क्या करना है, सब कुछ सीख लिया था। और ये मेरा टाइम के लिए पड़ा हुआ था, और एक जो निडल है उसमें भी देखना था कि भाई क्लॉट कैसे बनेगा। तो वही ये हमारी जो है क्लास ख़त्म हो गई थी। उसके बाद हम दूसरी क्लास का वेट कर रहे थे, करते करते 11 बज गए थे। फिर ये प्रिंस दूसरी लैब में आ गया था। फिर हमें इस क्लास में मैम ने जो है कुछ इतना नहीं पढ़ाया, थोड़ा बहुत पढ़ाया, क्योंकि मैम की तबीयत ख़राब थी। तो उसके बाद हमारे को टाइम मिला था, तीसरी भी क्लास थी आज। वैसे 2 लैब होती हैं। फिर हम जिम्नाजियम आए, मैं और मेरा दोस्त, और ये मेरे साथ प्रिंस भी था। सब थे, मज़ा आया बहुत। मेरा पूरा ग्रुप था जिसमें 4 लड़कियां भी हैं, और हम जिम्नाजियम गए, बहुत मज़ा किया। उसके बाद जो है मेरी तीसरी क्लास ख़त्म हो गई थी, क्योंकि वो मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया था तीसरी क्लास। तो मेरे लुक को जो है आप इग्नोर ही करना, क्योंकि भाई यहाँ पे बहुत धूप होती है, मुझे होता है कि मैं काला ना हो जाऊँ। ठीक है, तो भाई उम्मीद है आपको व्लॉग पसंद आया होगा। अल्लाह हाफ़िज़।